हेलो एंड वेलकम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आई थिंक अच्छे ही होंगे। तो चलिए टॉपिक की ओर चलते हैं। तो आज हम बात करेंगे हिचकी के बारे में, जो नॉर्मल सभी को आती है, जो पानी पीने से चली जाती है। कई बार ये हिचकी आसानी से नहीं जाती, जिससे हमें बहुत प्रॉब्लम होती है। तो मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा जिससे हिचकी कुछ ही सेकंड में ठीक हो जाएगी। तो आइए जानते हैं हिचकी कैसे आती है, क्यों आती है और इसका उपाय। दोस्तों, हमारे शरीर में डायफ्राम नामक मसल होती है, जिसकी सिकुड़न के कारण हिचकी आती है। ऐसा इसीलिए होता है कि जल्दी जल्दी खाना खाना, ज़ोरों से हंसना, ज़्यादा मिर्च मसाले वाले सब्जी का सेवन करने से। तो चलिए अब इसका कुछ घरेलू उपाय जानते हैं। तो दोस्तों, पहले नंबर पर है काली मिर्च। काली मिर्च के 4 से 5 दाने और शहद दोनों को एक साथ मिलाकर खाने से हिचकी चली जाती है। तो दूसरे नंबर पर है दोस्तों, तुलसी के पत्तों को पीसकर उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर खाने से हिचकी चली जाती है। और तीसरे नंबर पर है सौंठ को पीसकर और उसे दूध में उबालकर दूध को पीने से हिचकी चली जाती है। तो चौथा है दोस्तों, 10 मिलीलीटर प्याज के रस में थोड़ा सा काला नमक और सेंधा नमक मिलाकर खाने से हिचकी आना बंद हो जाती है। लास्ट और 5वें नंबर पर है सूखी काली मिर्च और धनिया के कुछ दाने को खाने से हिचकी आना बंद हो जाती है। तो दोस्तों, ये थे हिचकी को दूर करने के कुछ घरेलू उपाय। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।